यार रोको इसको ना, रोको, फट रही है। हेलो एक्सक्यूज मी, हेलो एक्सक्यूज मी। सॉरी, मैं आपको जानती हूँ। नहीं जानते? हाय माय नेम इज सैम। हाय, माय नेम इज वंशिका। बाय द वे आप बहुत क्यूट हो। थैंक यू सो एक छोटी सी हेल्प कर सकते हो? हाँ जी, बोलिए। एक्चुअली आई एम न्यू हियर, मैं यहाँ पे किसी को नहीं जानता, सिर्फ आपको जानता हूँ। आपका नाम अभी क्या बताया आपने? वंशिका। वंशिका, नाइस नेम बाय द वे। हाँ, तो मुझे आपका एक छोटा सा फेवर चाहिए। एक्चुअली एक फ़ोटो क्लिक कर दोगे? मुझे ना अपनी फ्यूचर गर्लफ्रेंड को दिखानी है कि मैं हमेशा गांव में नहीं पड़ा रहता, मैं कभी कभी बाहर भी घूमने आता हूँ। मैं उसको जेलस फील कराना है मुझे, समझते हो ना? लड़कियों में एक होता है कि जेलस फील करने वाला। कैसे करते हो जेलस फील, बताओगे? नहीं, मुझे ऐसा आइडिया नहीं है, मैं जेलस फील नहीं करती। अच्छा, नहीं करते? आई थिंक सिंगल हो ना। बॉयफ्रेंड कभी जेलस फील नहीं कराता आपको? तो यार आप ना एक काम कर दो, मैं यहाँ पे खड़ा हो जाता हूँ, आप प्लीज़ एक फ़ोटो क्लिक कर दो यार मेरी, अच्छी सी, अच्छी आनी चाहिए। श्योर, थैंक यू सो मच यार। अच्छी फ़ोटो, ख़राब हुई तो मेरा ब्रेकअप हो सकता है। ओके ओके फाइन। ओ माय गॉड, आप टी शर्ट उतारने वाले थे? हाँ आप टी शर्ट उतारने वाले थे? हाँ, तो मुझे दिखाना है ना उसको, जेलस फील तभी तो करेगी वो, ऐसे थोड़े ना करेगी। बाय द वे, नाइस बॉडी यू हैव। सो सेक्सी। सो सेक्सी, वाह यार, अच्छी है, इम्प्रेस हो जाएगी यस। पक्का? हाँ, बहुत अच्छी है। सच में? हाँ, बहुत अच्छी है। तुम इम्प्रेस हुए? हाँ, मैं हो गई। हो गए? हाँ, बहुत अच्छे बच्चे हैं। बस पिक्चर से इम्प्रेस हुए हो, मुझसे नहीं? मैं आपको जानती हूँ, तो मैं ऐसे कैसे इम्प्रेस हो सकती हूँ? अच्छा, नहीं हो सकते? नहीं, अच्छा, तो जानने के लिए इंस्टाग्राम? सॉरी, अभी नॉट डूइंग दिस प्लीज। क्यों? थैंक यू, नॉट डूइंग दिस, थैंक यू। चलो, थैंक यू सो मच। हाय, एक्चुअली मुझे आपकी एक छोटी सी हेल्प चाहिए थी, एक फेवर चाहिए आपसे, करोगे? एक्चुअली आई एम न्यू हियर और मैं यहाँ पे किसी को जानता नहीं हूँ, मैं मेरे कोई फ्रेंड्स भी नहीं हैं, तो आप एक फ़ोटो क्लिक कर दोगे मेरी? एक्चुअली काफ़ी अच्छी लोकेशन है, इफ यू डोंट माइंड। ये लोकेशन अच्छी है? हाँ, अच्छी तो है यार, आपको नहीं लगता अच्छी है? अच्छी सी फ़ोटो आनी चाहिए, पक्का ना? आप अच्छे से पोज देना, मैं अच्छी फोटो खींचूंगी। पोज मेरे को आता नहीं है ना, मैं जितना आता है मैं ट्राई करता हूँ। मैं बताऊं? अच्छा, बता दोगे? पोज बताना आता है आपको? हाँ, पोज बताना आता है। आपकी बॉडी अच्छी है तो थोड़ा सा मैं ट्राई कर सकती हूँ। मेरे को पोज ट्राई करूँगा। ओके ओके, जस्ट टर्न एंड डू लाइक दिस। दिखेगी नहीं ना बॉडी, तो मैं शर्टलेस हो जाता हूँ एक्चुअली। Oh shit. Can you do something more? More with this body? See, हाँ काफी। वाह, नाइस यार, अच्छा फोटोग्राफर हो वैसे तुम भाई। आपकी बॉडी अच्छी है। ये भी अच्छी है, काफ़ी अच्छी है आई थिंक। गर्लफ्रेंड है मेरी? नहीं, मैं सिंगल हूँ। टी शर्ट ओह, लग जाएगी। सीरियसली? वैसे फ़ोटो यार काफ़ी अच्छी क्लिक की है तुमने, थैंक यू सो मच। बैक के कट्स अच्छे हैं, इसलिए फोटो अच्छी है। है अच्छा, बैक के? हाँ, मैंने ना फाइबर वगैरह मतलब कार्ब्स खाने छोड़ रखे हैं, इसीलिए अच्छा फाइबर आ रखा है बैक में। यार ऐसे क्यों देख रहे हो? ओके, इंस्टाग्राम यूज़ करते हो आप? आई डू। ओके, तो फॉलो कर सकते हो मुझे? क्या आप अपना नंबर दे सकते हैं? नहीं, नंबर नहीं देता एक्चुअली। क्यों? नहीं, नंबर का क्या करना है?
अच्छा चलो ठीक है। चलो मुझे गर्लफ्रेंड बना लो यार। सिंगल हो तभी ऐसी बॉडी बनी है, अगर मेरी गर्लफ्रेंड होती ना नहीं बनती। मैं टच करूँ थोड़ा? हाँ हाँ श्योर। टच करके देखो, फिर से बात अच्छा बैक। ऐसे तक निकालो, जैसे ऐसे करके निकालो। अच्छा अच्छा, उसके लिए ना अच्छी। नहीं, बहुत गरीब। ऐसी चीज़ें लेने वाले लोग बहुत गरीब हो जाते हैं। सही में कर्जे में हो क्या? चलेगा। आई थिंक नेटवर्क नहीं आ रहे हैं। टी शर्ट में रखो। नहीं, नंगा नंगा घर जाना है क्या मेरे आप को? ऐसे घूमो, आप ऐसे घूमो। वो तो तुम्हें इम्प्रेस करने के लिए बस फोटो क्लिक करानी थी। कर दिया, इतना ही ना कर दिया फॉलो आपने। चलो थैंक यू सो मच फॉर हेल्पिंग मी। मेरी टी शर्ट मुझे दे दो। बाय। मत जाओ, बैठ जाओ। मत जाओ, मत जाओ। मत जाओ, जाना पड़ेगा। मत जाओ, नहीं मत जाओ। नहीं